दिस इज़ द बेस्ट रेसिपी जो लाइक विंटर्स में आपको हेल्प करेगी इफ़ आपको कोल्ड और खांसी होती रहती है तो। सबसे पहले मैंने इसमें देसी घी ऐड किया, उसके बाद मैंने चॉप्ड आलमंड्स डाले और इसको अच्छे से रोस्ट किया। आई नो ये रेसिपी लोगों को पता भी होगी, काफ़ी लोगों को। इट्स कॉल्ड शीरा और मैं यही बना रही थी फॉर मी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा कोल्ड था। फिर मैंने बेसन डाला और ये सीरियसली मेरे लिए बहुत हेल्पफुल था क्योंकि मेरे को बहुत इंटेंस कोल्ड था। देन मैंने मिल्क ऐड किया एंड मैंने उसमें शुगर भी ऐड की थी बट आई फॉरगॉट टू रिकॉर्ड। आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं एंड आफ्टर दैट मैंने उसको अच्छे से बॉईल किया एंड दैट्स इट। एन्जॉय।